हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल मॉडर्न डे होम्योपैथी विद डॉक्टर एकता। कैसे हैं आप लोग? मानसून एंजॉय कर रहे हैं, बच्चे स्कूल जा रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बच्चों के बारे में, बच्चों की रेमेडीज़ के बारे में। अभी बहुत कॉमन सीजन चल रहा है कफ एंड कोल्ड एंड फ्लू का, बच्चों में भी बहुत कॉमनली देखा जा रहा है। बच्चों को सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार सब चल रहा है। आज की इस वीडियो में हम स्पेसिफिकली बात करेंगे कि बच्चों को ऐसी कौन सी मेडिसिन हम दे सकते हैं जिससे वो लोग रिकवर जल्दी हो सके। तो ये वीडियो पूरा एंड तक जरूर देखिए और जानिए कि आपके बच्चों को कौन सी मेडिसिन से फायदा हो सकता है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे ड्राई कफ की। तो ड्राई कफ क्या होता है? ड्राई कफ यानी सूखी खांसी, जिसमें आपका स्पुटम तो नहीं निकलता है, जिसमें से कुछ एक्सपेक्टोरेशन तो नहीं निकलता है, पर सूखी खांसी से बच्चे को बहुत परेशानी होती है और दर्द रहता है और बच्चा उससे बहुत इरिटेबल रहता है। तो उस केस में आप दे सकते हैं एकोनाइट 30 या ब्रायोनिया 30। अब एकोनाइट 30 आप कब देंगे? एकोनाइट 30 हम देंगे जब बच्चे को एकदम सडनली बुखार आने लग गया या सडनली कफ चालू हो गया, कि जैसे अभी भीगा या अभी ठंडी हवा में एक्सपोज हुआ और उसको एकदम सडनली कफ चालू हो गया और हाई ग्रेड में एकदम से, तो उसको हम एकोनाइट 30 जरूर देंगे। ब्रायोनिया हम कब देंगे? कि बच्चे का जब एक्सपेक्टोरेशन बिल्कुल नहीं है, उसको बहुत दर्द है कफ करने के टाइम पे, बिल्कुल भी मूवमेंट उससे बर्दाश्त नहीं हो रही है, उस केस में ब्रायोनिया 30 उसको ज़रूर हेल्प करेगी। उसको ब्रायोनिया देने के लिए हमको ये देखना होगा कि बच्चा हमेशा अपनी छाती को ऐसे पकड़ के कफ करेगा, क्योंकि उसको बहुत पेन रहता है अपनी चेस्ट में। बस सीधा लेट जाएगा अगर वो, तो उसका वर्स्ट कंडीशन कब होगा? कि सीधा लेट गया अगर बच्चा और उसका कफ बहुत बढ़ जाता है, सूखी खांसी से बहुत परेशान है, वो लेट नहीं पाता है, सो नहीं पाता है, आराम नहीं कर पाता है, उस केस में हम ब्रायोनिया 30 जरूर देंगे। तो ये मेडिसिन आपको देनी कैसी है? आपको एक बाउल में 4-5 चम्मच पानी डाल के 5-6 बूंदे डाल दीजिए मेडिसिन का, और रिपीटेडली हम उसको 2-2 आवर्स में दे सकते हैं, जब तक कि उसका वो सिम्टम थोड़ा सा कम होने लग जाए और उसके बाद धीरे धीरे उसको फायदा मिलने लगेगा। अगले दिन फिर आप उसको 6-6 घंटे से दे सकते हैं और ऐसे करते हैं अपना डोज टेपर डाउन कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करेंगे वेट कफ की। वेट कफ यानी कि जिसमें कफ निकलता है, जब बच्चा खांसी करता है तो खड़ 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 अंदर आवाज आती है और वो कफ उसका निकलता है, स्पुटम उसका बाहर निकलता है, उसको बोलते हैं वेट कफ। उस केस में हमको मेडिसिन देनी है काली बाइक्रोमिकम 30, फिर हेपारसल्फ 30। अब काली बाइक्रोमिकम 30 पोटेंसी में हम कब देंगे बच्चे को? जब उसका येलो कलर का स्पुटम अगर निकल रहा है, बच्चा कफ करता है तो उसमें से येलो कलर का उसके अंदर से निकल रहा है कफ, उस केस थिक येलो कलर का होगा, येलोइश ग्रीन कलर का, उस केस में हम देंगे काली बाइक्रोमिकम 30 पोटेंसी में रिपीटेडली। और हेपारसल्फ हम कब देंगे बच्चे को? जब बहुत पेनफुल कफ होगा, बार्किंग कफ, कंटिन्यूसली बच्चा बात करेगा उस टाइम पे, और कफ आपको लगेगा कि छाती में जो जमा हुआ था धीरे धीरे वो लूजन हो रहा है और उसको गले में खड़खड़ खड़खड़ कर रहा है और उसको बाहर निकलना है कफ को, तो उस केस में हेपारसल्फ उसको स्पीड अप करेगा कि कफ सारा उसको बाहर निकालने में हेल्प करेगा। दिस किड्स बिकम जनरली वेरी इरिटेबल और बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं बाहर की आवाज़ों से, बाहर की चीज़ों से। ठंडी हवा को लगते ही, या रूम में भी फैन चला होगा और आजकल का एटमॉस्फेयर ऑलरेडी थोड़ा ठंडा चल रहा है, उस केस में उन लोग को बहुत सेंसिटिव हो जाते हैं, वो लोग बहुत जल्दी ठंडी उनको लगने लग जाती है। तो उस केस में हेपारसल्फ 30 आपको ज़रूर हेल्प करेगी। ये भी आपको कैसे देना है? एक बाउल में 4-5 चम्मच पानी डालिए, मेडिसिन या तो हेपारसल्फ या काली बाइक्रोमिकम अगर येलो स्पुटम है तो, और पेन नहीं है ज़्यादा तो, और उनको आप रिपीटेडली 2-2 आवर्स में ये मेडिसिन ज़रूर दे सकते हैं। फर्स्ट डे, सेकेंड डे आप 2-2 आवर्स दीजिए और थर्ड डे आप उसको अपने आप टेपर डाउन करने का आपका हो जाएगा, क्योंकि वो सिम्टम रिकवर होने लगेगा। नेक्स्ट हम बात करेंगे वूपिंग कफ की। अब वूपिंग कफ क्या होता है? जिसमें बच्चा पूरा अंदर से जोर से कफ करता है इस तरह का, जब उसका वो कफिंग रहता है कि बहुत जोर लगा के पूरा डीपली पेनफुल उसको जो कफ रहता है और खड़ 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 कर बहुत चलती है, उसको बोलते हैं वूपिंग कफ। उस केस में हम मेडिसिन बच्चों में दे सकते हैं मेफाइटिस और ड्रोसेरा। मेफाइटिस किस केस में हेल्प करेगी? कि उसकी एक तो आवाज़ भारी हो जाती है। मेफाइटिस का जो सिम्टम रहेगा, अगर मेफाइटिस हमें प्रिस्क्राइब करनी है तो उस केस में बच्चों की आवाज़ बहुत भारी हो जाती है कफ के साथ साथ,
उन्हें बहुत पेन रहता है और उनको यहाँ पे अटकने लग जाता है, कुछ भी खड़ होती है, कुछ टिंगलिंग होता है उनको। और अगर वो कुछ खाएंगे या पिएंगे या बात करेंगे तो एकदम से यहाँ अटक जाएगा और सारा बाहर निकल जाएगा। तो जब यहाँ अटकन होती है, कुछ चुभ रहा है ऐसा लगता है और आवाज़ भारी हो जाती है, बच्चा खा पी नहीं पाता है, उस केस में हमें उन्हें मेफाइटिस 1x में या 6x में देना है और रिपीटेड डोज में हम उनको दे सकते हैं ताकि उसका सिम्टम धीरे धीरे सबसाइड हो सके। एंड ऑल्सो द चेस्ट इज वेरी पेनफुल वाइल कफिंग इन केस ऑफ मेफाइटिस व्हेन यू हैव टू गिव। और ड्रोसेरा रोडेंटिफोलिया अगर हमें देना है बच्चे को, उसके क्या सिम्टम्स रहेंगे कि बहुत सीवियर वूपिंग कफ रहेगा। जैसे हेड डाउन तक नीचे टच किया, पिल्लो को जैसे ही लेटा, उसमें एकदम से उसको कफिंग चालू हो जाएगी, एकदम स्पाजम्स होगा एकदम जोर लगा के ऐसे लगेगा कि अंदर कुछ अटक रहा है, सांस अटक रही है और फिर उसको वो कफ वापस चालू होगा। सो दैट इज अ पेरोक्सिस्मल कफ और स्पास्मोडिक कफ उसको बोलते हैं। तो उस केस में ड्रोसेरा बहुत अच्छा काम करती है, मतलब इतना देर तक उसका कफ अटक जाएगा कि उसको सांस नहीं ले पाएगा, वो पूरा ऐसे जोर लगा के बच्चा जब कफ कर रहा है, आपको लगेगा एकदम लाल हो गया, उसका सांस अटक गया है, उस केस में हमें ड्रोसेरा जरूर ट्राई करना है, जरूर देना है। कॉन्स्ट्रिक्शन उससे फील होगा, स्वेटिंग होने लग जाएगा, इतना सीवियर कफ रहेगा और यूजुअली इसमें हिस्ट्री अस्थमा की या ट्यूबरक्लोसिस की रहेगी। और अगर नहीं भी है तो एक्यूट केस में सीवियर कॉन्स्ट्रिक्शन है, सीवियरली ब्रीथलेसनेस है, रेडनेस है, एकदम जोर लगा के बच्चा कफ कर रहा है, उससे सांस अटक रही है, उस केस में ड्रोसेरा हमें जरूर देना है। और जैसे पीछे बच्चा हेड डाउन कर रहा है, पिलो पे सोने के लिए उसका कफ बढ़ रहा है, उस टाइम पे ड्रोसेरा बहुत अच्छा इंडिकेट करती है। ड्रोसेरा हमें 30 पोटेंसी में देना है, वही एक बाउल। अगर आप पानी में उसको मिला के देंगे तो बच्चे को लेने में इजी रहेगा, या फिर वो वाइट ग्लोब्यूल्स में मिला के दीजिए, बच्चा उसको अच्छे से, उसको सॉफ्ट मीठी रहेगी तो उसको बच्चा ले पाएगा आराम से। बूंद वाइट गोली में डाल के आप उनको दे दीजिए शुगर ग्लोब्यूल्स में, तो उसकी वजह से उसको थोड़ा सा कफ में भी आसानी रहेगी, अच्छा फील होगा उसको। सो ड्रोसेरा 30 पोटेंसी में रिपीटेडली देना है हमें 2 आवर्स में, ताकि उसको वो कॉन्स्ट्रिक्शन से रिलीफ हो सके। सो फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो ज़रूर हेल्पफुल लगा होगा, क्योंकि 3 डिफरेंट टाइप्स ऑफ कफ मैंने कवर किए हैं। ड्राई कफ, वेट कफ जिसमें नॉर्मल एक स्पुटम निकलता है, और वूपिंग कफ की जिसमें जोर लग रहा है, पेनफुल है, बच्चा बहुत ब्रेथलेसनेस फील कर रहा है, उस केस में हमें कौन सी मेडिसिन देनी है और कितने पोटेंसी में देनी है और रिपीटेशन कितना करना है। तो ये वीडियो आपको हेल्पफुल है, ये क्लिनिकल टिप्स हैं जो मैंने आपको दिए हैं, आपको क्लिनिक में आइडेंटिफाई कर सकते हैं इस तरह का पेशेंट है तो, इस तरह की कफिंग है तो इन मेडिसिन में से आप शॉर्टलिस्ट ज़रूर कर सकते हैं। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए अपने ग्रुप्स में, सब्सक्राइब करिए मेरे चैनल को फॉर मोर लर्निंग एंड अपडेट्स। थैंक यू।